आम तो घरे थिलु 3:30 3:45 मध्य गोटे जोरकरी आबाद है आम समस्ते घर बाहर पलि आसिलु कि कौन है भी तार आम कि सुराग पाइलु ना गोटे बड़ धरण गोटे मान विस्फोरण भाया लगे भाविलु भूमिकंप कि कौन गोटे आकाश मार्ग किसी तले पड़ीजार सूचना मिलला। हाँ आम जो बाहर को आसी पचारू परस्पर मध्य आलोचना हलु समस्ते कहते ये गोटे विस्फोरण शब्द आम शुणी पाइलु तो समस्त सतर्क सह बाहर बुलिलु कि सुरा पाइलु ना। घर भितर गोटे आबाद पदा को आसी पचारू कौन एमती गोटे आबाद है दौड़ा दौड़ी पदा को पलि आसिले जहाँ को पचारा समस्त कहते हाँ आबाद ढोकी शुभिला कि आउ सठिक खबर कहीपार सकाଳେ भी सकाळ 6टा केते भी भूमिकंप होता सकाळ होता कई भी विशेष जानी नथिले दुलदुल है दौड़ी पलियाला भूमिकंप होता आई आज से जो शब्दटा शुणिकी लोक भावुन से भूमिकंप बोधे होता।